बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो दोस्तों? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर अफियत से होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको यूइंग के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। दोस्तों, यूइंग जिसे हम उर्दू में जुमाई भी कहते हैं, यानी ये एक डिजीज नहीं है, ये एक सिम्टम है। दोस्तों, ये एक सिम्टम अक्सर लोगों में आम देखा जाता है। इसमें लोग बहुत ज्यादा थकावट वाला काम करते हैं या बहुत ज्यादा खाना खा लेते हैं, तो इसकी वजह से वो अक्सर का जो है ना एक जुमाई जो है ना वो लेते हैं, और ये सिम्टम अक्सर लोगों में बहुत ज्यादा देखने में आता है। तो अक्सर का बहुत ज्यादा लोग इससे जो है ना इस जुमाइया से बहुत ज्यादा जो है ना वो इरिटेट भी होते हैं। तो अक्सर का ये सिम्टम बहुत ज्यादा लोगों में जो है ना वो देखा जाता है, जिसमें वो लोग दिन में बहुत ज्यादा जुमाइया लेते हैं। अक्सर का उनको नींद आई होती है, लेकिन अक्सर का उनको नींद नहीं आई होती, फिर भी इंसान के जिसमें ये सिम्टम जो है ना वो प्रोलॉन्ग जो है ना वो सफर कर रहा होता है इंसान इस सिम्टम से। दोस्तों, इस वीडियो में आपको यूरिन के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा और उसके बारे में कुछ पैथोलॉजिकल कंडीशन के बारे में बताऊंगा कि कौन कौन सी पैथोलॉजिकल कंडीशन है जिसकी वजह से इंसान को यूरिन का सिम्टम जो है ना वो देखने में आता है। और उसके बाद कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगा जो कि यूरिन में बहुत ही अच्छे तरीके से हम पेशेंट को क्योर करते हैं। तो ये तमाम इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो मेरी आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। मैं डॉक्टर उमर और आपको अपने चैनल होम्योटेक में खुशामदीद कहता हूं। जिसे हम उर्दू में जुमाई भी कहते हैं, ये एक डिजीज नहीं है, ये एक सिम्टम है। दोस्तों, ये एक ऐसा सिम्टम है जिससे बहुत से इंसान बहुत लंबे अरसे से जो है ना वो इस सिम्टम से जो है ना वो लड़ रहे होते हैं, सफर कर रहे होते हैं, लेकिन ये सिम्टम जो है ना वो उनकी जान नहीं छोड़ रहा होता। दोस्तों, अगर हम किसी भी मीटिंग में चले जाएं या किसी भी इंपॉर्टेंट जगह पे चले जाएं, तो अगर हमको वहां पे इस तरह के सिम्टम जो है ना वो जुमाइया आने के सिम्टम जो है ना वो स्टार्ट हो जाए, या हमें पहले भी इस तरह के सिम्टम है वहां पे जाके इस तरह के सिम्टम जो है ना वो स्टार्ट हो जाए, जुमाइया आना स्टार्ट हो जाए, दोस्तों इसका इंप्रेशन जो है ना वो दूसरे इंसान पे बहुत ज्यादा नेगेटिव जाता है। यानी दूसरा इंसान ये मेंशन करेगा कि ये इंसान बहुत ज्यादा लेजी है, इसमें काम करने की सलाहियत नहीं है, बहुत ज्यादा इसका जिस्म जो है ना वो बहुत ज्यादा थकावट वाला है। दोस्तों, अगर हम इसकी पैथोलॉजिकल कंडीशन की तरफ जाएं तो जुमाइया आना या फिर यूरिन का जो सबसे क्लियर सिम्टम होता है वो होता है एनीमिया। यानी अगर ऐसे लोग जिनमें एचबी की कमी है, तो ऐसे लोगों में ये जुमाइया आने का सिम्टम जो है ना वो बहुत ज्यादा देखने में आता है। या फिर दोस्तों, ऐसे केस में जुमाइया अक्सर पेशेंट में जिसम में देखी जाती है जिसकी जिसम में कैल्शियम की कमी है, विटामिन डी की कमी है, मिनरल्स की कमी है या फिर प्रोटीन की कमी है। ये दोस्तों, अगर किसी इंसान के जिस्म में मिनरल्स, विटामिन, प्रोटीन या फिर कैल्शियम की कमी है, तो ऐसे इंसान में भी ये जुमाइया का सिम्टम जो है ना वो देखने में आ सकता है। या फिर दोस्तों, ऐसे इंसान जो बहुत ज्यादा मेंटली वर्क करते हैं, बहुत ज्यादा थकावट वाला काम करते हैं, उनके जिस्म में ऑल टाइम लेथर्जी कंडीशन देखने में आती है, थकावट देखने में आती है, चेहरे में एक डलनेस देखने में आती है, तो ऐसे लोगों में भी ये सिम्टम जो है ना वो देखने में आ सकता है। और दोस्तों, उसके बाद ऐसे लोगों में ये सिम्टम अक्सर देखने में आता है जो बहुत ज्यादा खाना खाते हैं, लोग जो प्रॉपर टाइम पे खाना नहीं खाते और जब वो खाते हैं तो बहुत ज्यादा खाते हैं, तो ऐसे लोगों में भी ये सिम्टम जो है ना वो देखने में आ सकता है। तो दोस्तों, कुछ पैथोलॉजी कंडीशन थी जिसमें पेशेंट को ये सिम्टम जो है ना अक्सर देखने में आ सकता है, जिसमें पेशेंट बहुत ज्यादा जो है ना वो जुमाइया लेता है, बहुत ज्यादा अंगड़ाइयां लेता है, और उसके पेशेंट के जिस्म में या उस इंसान के जिस्म में बहुत ज्यादा ऑल टाइम थकावट, वीकनेस, डलनेस जो है ना वो देखने में आती है। दोस्तों, अगर आप इस कंडीशन से, इस सिचुएशन से जान छुड़ाना चाहते हैं तो आप बहुत ज्यादा पानी इस्तेमाल करें, यानी आप बहुत ज्यादा वाटर का इंटेक करें, जिसकी वजह से आपके जिस्म में इलेक्ट्रोलाइट जो इनबैलेंस हुए हैं वो बैलेंस होंगे, और उसके जिस्म में जो कैल्शियम, विटामिन, मिनरल्स, प्रोटीन की डेफिशिएंसी है वो मुकम्मल होगी, और इसमें आप इस सिचुएशन से जो है ना वो निकल सकते हैं। अब मैं दोस्तों आपको कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन बताता हूँ जो कि बहुत ही अच्छे तरीके से जो है ना वो यूरिन के केस में पेशेंट को क्योर अप करते हैं। दोस्तों, अगर आपके जिस्म में एनीमिया की कमी है, प्रोटीन की कमी है, मिनरल्स की कमी है, कैल्शियम की कमी है, तो आपने होम्योपैथिक मेडिसिन एसिड फास्ट जो है ना वो इस्तेमाल करनी है। दोस्तों, होम्योपैथिक मेडिसिन एसिड फास्ट बहुत ही अच्छे तरीके से इस कंडीशन को जो है ना वो खत्म करती है। यानी अगर आपके जिस्म में मिनरल्स की कमी है, प्रोटीन की कमी है, इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस है, और उसके साथ आपको एचबी की कमी है, एनीमिया है, ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन आपने एसिड फास्ट 30 CH में 2 ड्रॉप जो है सुबह दोपहर शाम जो है ना आपने इस्तेमाल करने हैं। और दोस्तों, उसके बाद अगर आपके जिस्म में ऑल टाइम लेथर्जी कंडीशन देखने में आती है, ऑल टाइम जो माइंड है उसमें बहुत ज्यादा वीकनेस देखने में आती है, ऑल टाइम आपका जिस्म जो है ना एक कमजोर जो है ना वो देखने में आता है, आप किसी काम करने को दिल नहीं करता, तो ऐसी कंडीशन में आपने होम्योपैथिक मेडिसिन एकोनाइट नेप्लस जो है ना वो इस्तेमाल करनी है 30 CH में। आप एकोनाइट नेप्लस के इस्तेमाल करने से आपकी ये कंडीशन हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। और उसके बाद दोस्तों, अगर आपका जो हैबिट है खाना खाने की वो इरेगुलर है, यानी आप खाना खाते हैं टाइम पे खाना नहीं खाते, और जब आप खाते हैं तो बहुत ज्यादा खाते हैं, और खाना खाने के बाद आपको बहुत ज्यादा अंगड़ाइयां और उसके साथ यूरिन की जो सिचुएशन है, सिम्टम है वो देखने में आते हैं, तो ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है लाइकोपोडियम। यानी दोस्तों, लाइकोपोडियम खाना खाने के बाद जब आपको बहुत ज्यादा यूरिन आए, जुमाइया आए, तो ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन लाइकोपोडियम बहुत ही अच्छा वर्क करती है। तो दोस्तों, ये 3 होम्योपैथिक मेडिसिन थी जो कि बहुत ही अच्छे तरीके से पेशेंट को क्योर करती है यूरिन के केस में। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों, अगर किसी की कोई क्वेरी है तो वो मेरे नीचे ईमेल नंबर पे अपनी क्वेरी ताकि अपनी रिपोर्ट्स ताकि अपनी ट्रीटमेंट जो है ना वो करवा सकता है। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरी सबसे गुजारिश है कि वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन लाजमी दबाएं। थैंक यू। अल्लाह हाफिज।